एणिकी हेलमेट न पिंधिले स्टार्ट हेबनी गाड़ी एभली किसी गोटे जड़े हेलमेट बनई जड़े कुनी वैज्ञानिक नवम श्रेणी छात्र देखी आज बालेश्वर विज्ञान मेल सी जो प्रकल्प को आनी एठारे प्रदर्शित कर हेलमेट जो हेलमेट रे विभिन्न प्रकार सेंसर लगी फैसिलिटी होची जदि आपण हेलमेट पिंधु ना तेबे आपण गाड़ी स्टार्ट होब नहीं सेमिति भाव में जदि आपण अल्कोहल पीचंती तेबे भी आपण गाड़ी स्टार्ट होबनी तबे पछपटे जो जंत्रांश मान आपण देखुचंती ए जंत्रांश रो सब काम होउची जदि आपण सो कोनोसी जगह दुर्घटना रे आहत होउचंती किंबा दुर्घटना होउची तेबे तुरंत यह घर लोकंकु एवं एम्बुलेंस को एसएमएस पठाइबो लोकेशन पठाइबो तुरंत कॉल करी जणाइबो तेबे या भितरे कोहली भाबरे ये को प्रकल्प को तैयारी कले एवं कौन एथिरे आर प्राइस केते रहइबो आको को कौन उपयोगी करी हबो टिके जानिबा नाटा आपन मो नाटे होची अमर कुमार प्रधान आम स्कूल ना होची हरप्रसाद गवर्नमेंट हाई स्कूल पंचमाली ब्लॉक बालेपा मते टिके प्रथमे करी कि देखांतु सपोज हेलमेट मु पिंधी नाही वर्तमान मो गाड़ी केमती स्टार्ट होबनी मते गाड़ी आपण देखुचंत गाड़ी स्टार्ट हो नाही हॉर्न भी बाजू नाही लाइट ऑन अछि किंतु जळो नाही जेतेबेले हेलमेट पिंधी नाही गाड़ी स्टार्ट हिजो टिके आपण हेलमेट पिंधंतु हेलमेट भी मैं भी पिंधुची हेलमेट पिंधला परे गाड़ी स्टार्ट हो स्टार्ट करंतु गाड़ी गाड़ी भी रेस होची अच्छा चक्का घुरुची अच्छा जदि सपोज आपण अल्कोहल पीचंती कई जने अल्कोहल पीची तो आमे सेठी केमिति जानि परिबा गाड़ी बंद हो कि कोन हो हां जेतेबेले अल्कोहल पीथियो से आसी हेलमेट पिंधिला हेलमेट पिंधिला से देखि देला जे बाइक इंटेलिजेंस तबरे कंटिन्यू 10 सेकंड सुपर हेलमेट ये काउंटडाउन स्टार्ट करछि माने बाइक स्टार्ट करी अच्छा 2 1 एक्सीडेंट डिटेक्टेड माने हमें हठात ही बंद करले ना से एक्सीडेंट डिटेक्ट हेला अच्छा पर आउट ऑन करिए ए सुपर हेलमेट अल्कोहल डिटेक्टेड बाय स्टॉप मैं भी अल्कोहल दे दीची कोन अल्कोहल केमिति देले अल्कोहल माने अल्कोहल त हम छोटो छ यूज करि परियन ना एलपीजी गैस जते बेले आपण से डिटेक्ट करूची सेते बेले तथापि गाड़ी ऑफ हो जाउची अल्कोहल डिटेक्टर लखि देखि परिबे ए एबे गाड़ी स्टार्ट हो जाईची अच्छा तबरे हम अल्कोहल दउची ए एठी देइचे देला मात्रे ए अल्कोहल डिटेक्टेड बाय स्टॉप सेठी देखा तो बाइक स्टॉप स्टार्ट होनी देखि हॉर्न भी बाजुने हॉर्न भी बाजुनी मो अल्कोहल माने हेलमेट काढला मात्रे बाइक के बंद हो अच्छा आबे रिकवर हो अच्छा जदि आपण हेलमेट भी पिंधु नाहंती तबे गाड़ी आपनकर स्टार्ट होबनी तबे जेमती आपण में तम सब पूर्वरु कथा होतलु जदि गाड़ी कोनोसी समय दुर्घटनाग्रस्त होची ता घर लोकन को किंबा कोन भली भाबरे तांको एसएमएस पठेइबो बा तांको लोकेशन केमती पठेइबो हां देखि परिबे भी टिके हमें टिके सेटा देखिबा फॉल डिटेक्शन हो जेतेबेले फॉल एमती बाइक स्टार्ट अछि जेबेले एटा हमरो एटी एक्सीलेटर गैरेज को लागछि एटा जले पडिबो एटा टच ऑफ स्प्रिंग लागछि एटा टच हला मात्रे सेंसर बजला प्लस वाइब्रेट हला हमें जानि जे एक्सीडेंट हिछि अरे किछ समय पर हम मोबाइल को कॉल आजियो अच्छा मोबाइल को बर्तन कॉल आसीबो हे सुपर ए देखंतु जदि आपन को गाड़ी कोनोसी दुर्घटना रे शिकार होची तबे मोबाइल को कॉल आसुची सुपर हेलमेट ना रे एसएमएस देखिबे एसएमएस भी आसुची एसएमएस आसी 1140 देखिबे कोन आसीची एसएमएस रे एसएमएस रासी लोकेशन विथ एसएमएस हमरो एदल एक्सीडेंट डिटेक्टेड यू हैव रिसीव्ड दिस मैसेज बिकॉज़ यू आर वन ऑफ द इमरजेंसी कांटेक्ट ऑफ द राइडर माने तांकरो राइडर पई किछि दुर्घटना घटिछि आपण ताको रेस्क्यू करि पारे तापर जीपीएस देखि पारे जीपीएस भी देखेइबो हां केमिति देखियो एबे भारियो ए बालेश्वर जिला स्कूल जेले ताको मोबाइल जे देखियो एसएमएस टे देखियो स्टार्ट करिवो स्टार्ट कर सला देखि देला एई के हम एईटी पाखरे अछि ना डिस्टेंस से देखि दोछि अच्छा
ପ୍ରାୟ ଆମେ କୋଟ୍ କରିବା। ये हूँ अमरकर सुपर हेलमेट जो थे जदि आप आल्कोहल पिउचंती तेबे आपण गाड़ी हुए तो स्टार्ट हो न पारे जदि आप हेलमेट पिंधि ना तथापि आपण गाड़ी स्टार्ट हेनी आ जदि आप कौन दुर्घटनार शिकार होती तेबे तथापि तुरंत आपण घर को SMS पठेब आम्बुलांस को कॉल करिवो से SMS रे लिंक पठेब जो थे आपणकर लोकेशन शेयर हो तेबे ये सुपर हेलमेट रो कॉस्ट रखिंट 3000 टंका जो थे जड़े यात्री किंबा जड़े दुई चकिया आरोही कौन समय जदि असुविधार सम्मुखीन हुए तेबे तुरंत किभली भाव में तार घर परिवार को मेसेज पहुँचो तापाई संपूर्ण भाव में सुंदर भाव प्रयास करिसेंती अमर बालेश्वर चंद्रकांत जेना ओटीवी।